बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हकीम काशिफ हूँ और आज जैसे ही मैं सुबह उठा तो मेरा नाक बह रहा था और मुझे छींकें लगी हुई थी और हल्की सर्दी महसूस हो रही थी। तो फिर मैंने जो थोड़ी सी उज़लाती गुद्दी शदीद ली 4 के रत्ती और साथ में अजवैन पुदीना दालचीनी का कहवा पिया। उससे क्या हुआ कि रुतूबात के अंदर इत्तदाल आ गया। वो जो रुतूबात बहरी थी वो अल्हम्दुलिल्लाह रुक गई, छींकें आना बंद होगी। लेकिन दोपहर को मैंने महसूस किया कि मेरा नाक बंद हो रहा है और फिर मैंने जो है वो उससे अगली जो तहरीक है, वैसे तो अगर छींकें ना आती हो तो मैं फिर गुद्दी साबी तहरीक के अंदर ही नाक या ऐसी रुतूबात जो गाढ़ी हों या अखराज करना मकसद हो तो गुद्दी साबी के अंदर करता हूँ और फौरी होता है, रिज़ल्ट मिलता है। लेकिन क्योंकि मैंने गुद्दी साबी सोचा अगर ली फिर से छींकें आना शुरू हो जाएगी, तो फिर मैंने जो है गुद्दी इज़लाती के अंदर 4 मलीन लिया, 1 माशा और 4 को रत्ती जो है वो बंद नज़ला लिया। ये 2-3 दफ़ा रिपीट किया। अल्हम्दुलिल्लाह नाक भी बेहतर हो गया, खुल गया और छींकें आना भी बेहतर है। तबीयत के अंदर भी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरी है। दुआओं की अपील है। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।